स्नोरिंग या खर्राटे सिर्फ आवाज नहीं बल्कि आपकी खराब हेल्थ का एक वार्निंग साइन है। ज्यादातर लोग स्नोरिंग को हार्मलेस समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। लाउड और रेगुलर स्नोरिंग अक्सर अपर एयरवे नैरोइंग या पार्शियल कोलैप्स की वजह से होती है। क्रॉनिक स्नोरिंग ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का अर्ली साइन भी हो सकता है और ये कंडीशन बीपी, हार्ट डिजीज और स्ट्रोक का रिस्क सिग्निफिकेंटली बढ़ा देता है। अगर स्नोरिंग के साथ डे टाइम स्लीपीनेस, मॉर्निंग हेडेक्स या बीपी इश्यूज है तो प्लीज इसे इग्नोर मत करो। साइड स्लीपिंग ट्राई करो, रात को अल्कोहल अवॉइड करो और अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करो।